So fantastic. All the different colleges students have joined. Some teachers are there. And now, without wasting a minute, because I think it's high time to start, I'll be starting this session. Of course, as you all know, this session is all about redesigning yourself. I would like to once again welcome Dr. Milind Barathe for his support for this event. Sir, welcome to this event. I'm very thankful that you are there in the webinar. Today, Thank you. we are conducting this webinar through the initiative of CPN Berar College, the Department of Commerce. Madam Rita is conducting this session through the CPN Berar College Department of Commerce. And as I can tell you once again, that we have all these students from different colleges. I could see Dr. Ambedkar College, I could see Prerna College, I could see BMB College, PWS College, my Hislop College, of course, and of course, CPN Berar College and others too. So I once again welcome all the students on behalf of CPN Berar College and on my personal behalf. Let me now right away start without wasting a minute, redesigning yourself for the new world. What is this all about? Kya karna hai hame? Do you want to redesign your life? Is it required? Yes, I think it is required because the world is new. The world is going to be new. The world is going to be dynamic. The world is going to be challenging. I'm sure during this difficult time, aap apna dhyan rakh rahe hain, aap ghar mein hain, aur aap apna achche se dhyan rakh rahe hain. But this difficult time will pass away. Nikal jayega. Aur iske nikal jane ke baad, will you just come out of your house wearing your jeans and t-shirt once again and come out in the coming out in the market and say, "Mujhe job de dijiye"? Yeah, I want to start my business. No, the things will be different. Situations will be different. Ubharne nahi deti bemaygi dil ki hame. Ubharne nahi deti bemaygi dil ki hame. Agar thodi himmat bazuo mein ho. Agar thodi himmat bazuo mein ho, to kya ho nahi sakta. कमाले बुजदिली है पस्त होना अपनी नजरों में. कमाले बुजदिली है पस्त होना अपनी नजरों में. नहीं तो कौन कतरा है जो दरिया हो नहीं सकता. माय फ्रेंड्स, इट इज वेरी वेरी डिफिकल्ट टाइम. और इस समय पर ज्यादातर हमें नेगेटिव थॉट्स आते हैं. व्हाट विल हैपन टू माय, एटलीस्ट अभी आप स्टूडेंट्स हैं, लेकिन जो लोग बिजनेस में हैं, जो लोग जॉब में हैं, वो परेशान हैं अपनी जीविका को लेकर. और आप स्टूडेंट्स, मुझे पता है, परेशान है अपने करियर को लेकर. डोंट वरी स्टूडेंट्स, वी हैव टेकन अ स्टेप टुडे टू मेक श्योर दैट इन द न्यू वर्ल्ड यू कैन डिजाइन, यू कैन रीडिजाइन योरसेल्फ एंड कीप योरसेल्फ रेडी. क्योंकि फिलहाल अभी आप घर के बाहर नहीं जा रहे हैं, लेकिन देयर विल बी अ डे वेरी सून जब आप घर के बाहर कदम रखेंगे. एंड ऑन दैट डे यू शुड बी रेडी. सो स्टूडेंट्स, लेट्स गो अहेड एंड अंडरस्टैंड कि हाउ कैन आई डू इट. अपॉर्चुनिटीज जो होती हैं, अपॉर्चुनिटीज आर कमिंग टू योर वे. एक स्टेटमेंट हुआ करता है, अपॉर्चुनिटीज नॉक्स ओनली वंस. अपॉर्चुनिटी नॉक्स ओनली वंस. बट व्हेन आई से दिस, मुझे ये स्टेटमेंट हजम नहीं होता है. क्योंकि मैं समझता हूं आज के कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में अपॉर्चुनिटी नेवर नॉक्स. अपॉर्चुनिटी वॉक्स. अपॉर्चुनिटी इज वॉकिंग अराउंड अस. एंड आपको खड़ा होना पड़ेगा, अपनी जगह से उठना होगा और जाकर उस अपॉर्चुनिटी को पकड़ना होगा. इमेजिन करिए, एक अपॉर्चुनिटी नाम की कोई देवी है और वो देवी चलकर नीचे आ रही है, आप तक पहुंच रही है, और आप वेट कर रहे हैं बैठकर घर में कि ये अपॉर्चुनिटी मेरे घर तक आएगी, मुझ तक आएगी. आई एम सॉरी, दिस अपॉर्चुनिटी विल बी हाईजैक बाय समवन एल्स. कोई और इंसान उठेगा, उस देवी को हाईजैक कर लेगा, उस अपॉर्चुनिटी को हाईजैक कर लेगा और आप शायद देखते रह जाएंगे. इस कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में अपॉर्चुनिटीज डोंट नॉक योर डोर्स. अपॉर्चुनिटी वॉक्स अराउंड अस. अपॉर्चुनिटी वॉक्स, इट डजंट नॉक. बट ये पिछले करीब एक महीने में मुझे लगता है ये स्टेटमेंट थोड़ा चेंज हो गया. बिकॉज टुडे व्हेन आई ओपन माय मेल, व्हेन आई ओपन माय ईमेल अकाउंट, ईमेल बॉक्स, suddenly I can see a lot of events notification, lot of things coming up, webinars, seminars, skill set trainings, this training, certificate course, all that coming up to me, because wo mera interest hai, all that coming up to me in my chat box, in my mailbox. So opportunities jo hain beta, aaj ki tarikh mein opportunities are not just knocking or walking, opportunities are banging your door
इन दीज कोविड सिचुएशन अपॉर्चुनिटीज आर बैंगिंग योर डोर लाइक एनीथिंग. आपके घर तक अपॉर्चुनिटी बार बार आ रही है, दस्तक दे रही है. ये आपको समझना है कि आपको अपॉर्चुनिटी का फायदा कैसे उठाना है. इट्स रियली रियली इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड इट. सबसे पहले तो हमको उस माइंडसेट से बाहर निकलना होगा कि मेरा क्या होगा. इंस्टेड ऑफ अंडरस्टैंडिंग एंड फीलिंग कि मेरा आगे क्या होगा, आपको सोचना होगा पॉजिटिवली कि मेरा आगे क्या हो सकता है, क्या बेस्ट में कर सकता हूं या कर सकती हूं अपने आप को इस दुनिया में, एक नए वर्ल्ड में सेट करने के लिए. मैं आपको एक बात बता दूं दोस्तों, आप सब यंग स्टूडेंट्स हैं. एक बात जो है कड़वा सच है, वो फैक्ट है कि आप बच्चे कई लोगों को रिप्लेस कर देंगे इस मॉडर्न वर्ल्ड में. ये कुछ लोगों के लिए कड़वा सच है. आज आप जो टेक्नोलॉजी से कनेक्टेड हैं, शायद हम जैसे उम्र के लोग उतने कनेक्टेड नहीं है, बट जितना आप जेन्युइनली कनेक्टेड हैं टेक्नोलॉजी से, शायद मैं नहीं हूं या हम बाकी लोग नहीं है. यू हैव द अपॉर्चुनिटी टू रिप्लेस अ लॉट ऑफ पीपल, रिप्लेस अ लॉट ऑफ पीपल व्हेन इट कम्स टू प्रूव योरसेल्फ. तो हमें सिर्फ एक काम करना है आज, दैट वी नीड टू स्टार्ट. इमेजिन करिए आप एक अंधेरे रूम में हैं, अंधेरे घर में हैं, जहां पे पूरा अंधेरा है. आप ग्राउंड फ्लोर पे हैं और आपको ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पे जाना है, तो आप क्या करेंगे, क्या ढूंढेंगे? सीढ़ियां ढूंढेंगे, स्टेयरकेस. आपके स्टेयरकेस कहां है आपको ढूंढेंगे? माय फ्रेंड्स, लेट मी टेल यू वेरी क्लियरली, आपको स्टेयरकेस नहीं ढूंढनी, आपको स्टेयरकेस नहीं ढूंढनी है, आपको सिर्फ और सिर्फ वो पहली सीढ़ी ढूंढनी है, फर्स्ट स्टेप. अगर आपको पहली सीढ़ी मिल गई तो ऑटोमेटिकली सेकेंड, थर्ड, फोर्थ आप चढ़ पाएंगे. आप फर्स्ट फ्लोर क्या, सेकेंड फ्लोर क्या, थर्ड फ्लोर क्या, किसी भी लेवल तक आगे चढ़ पाएंगे. बस आपको सिर्फ एक काम करना है इस अंधेरे में जिससे आज आप जूझ रहे हैं, हम जूझ रहे हैं, हर कोई जूझ रहा है इस अंधेरे में. यू हैव टू फाइंड आउट द फर्स्ट स्टेप, एंड प्रोबेबली अ सेमिनार और वेबिनार लाइक दिस इज द फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स द प्रोग्रेस ऑफ यू इन द फ्यूचर, राइट? तो नई दुनिया में, ये दुनिया नई होगी, ये हम हर कोई कह रहा है, न्यू नॉर्मल होने वाला है, सब कुछ नया होने वाला है. और हमारी आइडेंटिटी क्या होगी? तू अपनी खोज में निकल, किस लिए हताश है? तू अपनी खोज में निकल, किस लिए हताश है? तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है. जो तुझसे लिपटी बेड़ियां, ये जो प्रॉब्लम्स हैं, जो तुझसे लिपटी बेड़ियां समझना इनको वस्तु, जो तुझसे लिपटी बेड़ियां समझना इनको वस्तु, ये बेड़ियां पिघाल कर बना दे इनको शस्त्र तू. तू अपनी खोज में निकल, किस लिए हताश है? तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है. माय फ्रेंड्स, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट इन टुडेज वर्ल्ड यू प्लान योर थिंग्स क्लियरली. बट वर्ल्ड इज आस्किंग, दुनिया तैयार खड़ी है आपको आलिंगन करने के लिए. ओनली प्रॉब्लम इज हमें लग रहा है सब कुछ खराब हो गया है, पर मुझे पर्सनली इतना लगता है कि एटलीस्ट फॉर इंडिया थिंग्स विल बी वेरी ब्राइट. अंधकार जरूर है, कुछ समय के लिए प्रॉब्लम जरूर रहने वाली है, लेकिन आफ्टर दीज प्रॉब्लम्स देयर विल बी अ न्यू डॉन, देयर विल बी अ न्यू डे. और ये नए दिन में सबसे आगे कौन होगा? आप स्टूडेंट्स, यू ऑल स्टूडेंट्स, द यंग जनरेशन. मैं आपको बता देना चाहता हूं, आप ऐसे कुछ लोग हैं जो एक स्टेप आगे ले रहे हैं, इनिशिएट कर रहे हैं, अपॉर्चुनिटी को समझ पा रहे हैं. कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल ऑफ यू दैट यू हैव टेकन द टाइम आउट फॉर 1 आवर टू कम आउट एंड डिस्कस थिंग्स विद अस फॉर योरसेल्फ. आई गारंटी यू कि इस सेशन में जो भी मैं आपको दूंगा वो आपको शायद जिंदगी भर तक काम आएगा. मैं ये अश्योर करना चाहूंगा आपको कि जितना भी समय आपके साथ मैं बिता रहा हूं, जितना भी समय हम लोग आज यहां बिताएंगे विद दिस मीडियम ऑफ अ वेबिनार, आई एम श्योर विल बी रियली हेल्पफुल. और अगर आप में से किसी की जिंदगी में 1% भी चेंज अगर आता है, दैट विल बी अ ग्रेट थिंग फॉर मी टुडे. सो विशिंग मी ऑल द बेस्ट, लेट मी गो अहेड. हर कोई दौड़ता है यहां भीड़ की तरफ, हर कोई दौड़ता है यहां भीड़ की तरफ, और ये भी चाहता है कि उसे रास्ता मिले.
my friends, I want to tell you this very clearly. Can you initiate things? Can you actually initiate things or not? ये important है life में, ये चीज समझना बहुत important है, that can you initiate things or not in life? दुनिया में भीड़ में हम जब चल रहे होते हैं तो हमको ये समझना चाहिए कि आर वी डिफरेंट? यस यू आर डिफरेंट. फर्स्ट आप अगर जुड़वा भाई भी होंगे तो आप अपने भाई से भी डिफरेंट हैं. सो फर्स्ट यू आर डिफरेंट, एंड सेकंड आपको भीड़ में नहीं चलना है, नहीं तो रास्ता कैसे मिलेगा? आपको अपना रास्ता ढूंढना होगा, आपको आपका रास्ता समझना होगा. इस वर्कशॉप के दौरान मैं कोशिश करूंगा कि कुछ ऐसी टिप्स आपको दूं जिससे आप अपने रास्ते की जो प्लान को है थोड़ा पॉलिश कर सके, थोड़ा और अच्छे से बेहतर कर सके. सो इस दुनिया में सक्सेसफुल होने के लिए, आने वाली दुनिया में सक्सेसफुल होने के लिए बेसिक माइंडसेट्स तो चाहिए, बेसिक चीजें तो चाहिए, जो कि होता है आपकी जो एजुकेशन, आपकी डिग्री, आपकी क्वालिफिकेशन. ये एक एंट्री टिकट है, ये तो होनी ही चाहिए, ये तो आपके पास होनी चाहिए, नो डाउट. मेरे ख्याल से आप लोग सभी उसमें मेहनत भी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, एग्जाम्स आपकी हो रही है या नहीं हो रही उस पर डिपेंड नहीं करना चाहिए. मुझे लगता है जो नॉलेज आपको इस साल में दिया गया है उसको आपने जरूर रिवाइज करना चाहिए, बेसिक्स को स्ट्रांग करिए पहले. बट सेकेंड जो मैंने बात कही कि यू हैव टू इनिशिएट, वेट नहीं करना है हमें. अगर हमें वेट ही करते हम रह गए तो प्रॉब्लम हो जाएगी. तो प्लीज डू नॉट वेट, प्लीज प्लीज डू नॉट वेट, नीड नॉट टू वेट फॉर एनीथिंग. वेट मत करिए कि भाई कोई और जवाब दे देगा उसके बाद में सोचता हूं क्या करना है, है ना. हम लोग कई बार नहीं कर पाते. द फियर ऑफ रिजेक्शन सबसे बड़ा रोग, सबसे बड़ा रोग. क्या कहेंगे लोग, क्या कहेंगे लोग. हम इस दुविधा में रह जाते हैं, हम फंस जाते हैं इस दुविधा में. हम ये अज्यूम करते रहते हैं कि सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, मैं अगर गलती कर दूंगा तो क्या होगा. अरे भाई मेरे जैसा टीचर भी आज इस ऑनलाइन सिस्टम में अडॉप्ट कर रहा है अपने आप को, मुझसे गलतियां हो सकती है व्हाइल डूइंग दिस सेमिनार, बट आई एम ट्राइंग. सो अगर आप सोचते रहेंगे दैट अगर मेरे बारे में लोग क्या कहेंगे अगर मैं नहीं कर पाया तो माय फ्रेंड्स यू कैन नॉट बी एन इनिशिएटर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये भूल जाइए कि लोग क्या कहेंगे. यू प्लान योर करियर अकॉर्डिंग टू योर डिमांड्स एंड योर नीड्स. यू कैन सी द स्क्रीन, दिस मैन इज पेंटिंग द फ्लोर. रूम को पेंट करना है, रूम पेंट करने के लिए ही स्टार्टेड फ्रॉम द लास्ट कॉर्नर. लेकिन अगर कोई इंसान ये पेंटिंग करना शुरू करे और दरवाजे से शुरू करे और रूम के अंदर जाए तो ये गड़बड़ हो जाएगी, वो आखिरी में जाकर फंस जाएगा और वो बाहर नहीं निकल सकेगा. इन शॉर्ट व्हाट आई मीन टू से, व्हेन यू वांट टू डू समथिंग इन लाइफ यू नीड टू नो हाउ टू स्टार्ट एंड हाउ टू एंड. आपको ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि आपको स्टार्ट कैसे करना है और एंड कैसे करना है, उसको प्लान करना है, उसको एनालाइज करना है, आपको स्मार्ट वर्क करना है. आपने एक स्टोरी जरूर सुनी होगी लकड़हारे की, कि लकड़हारा जो होता है वो जब लकड़ियां तोड़ने जाता है तो अगर उसके पास एक घंटा है पेड़ काटने के लिए तो एक घंटे में से 35 मिनट तक वो अपनी कुल्हाड़ी को शार्पन करता है, एक्स को शार्पन करता है, और उसके बाद बने बचे हुए 25 मिनट के अंदर वो पेड़ काटने की कोशिश करता है. ही गेट्स गुड रिजल्ट्स. It's time to be smart. It's time to be very, very smart and positive. My friends, make sure we have to plan the end from the beginning. किसी भी काम को शुरू करने के पहले उसका एंड को समझिए. हम लोग कई बार कोई भी टास्क में एंटर कर जाते हैं विदाउट एनी एनालिसिस, सोचे समझे बिना हम वो काम करना शुरू कर देते हैं. जब काम करना हम शुरू कर देते हैं then after a point of time we face some issues. We face some issues and we feel अब तो मैं फंस गया. I'm sorry, this is not the way. You need to make sure that you first analyze and then you do it. Next point which I would like to tell you will be to be tech savvy. When you say tech savvy होना, तो tech savvy होना बहुत जरूरी होगा. Technology savvy. My friends, technology savvy आप हैं. जी हाँ, आप WhatsApp use कर रहे हैं, आप Facebook use कर रहे हैं, आप Twitter use कर रहे हैं, आप बहुत सारे इंस्टाग्राम यूज कर रहे हैं, आप बहुत सारे एप्लीकेशंस अपने मोबाइल फोन में यूज कर रहे हैं. बट सडनली इसी मोबाइल फोन के अंदर अचानक से पिछले एक महीने में आप बहुत कुछ लर्न भी कर पा रहे हैं, बहुत कुछ सीख भी पा रहे हैं. और माय पॉइंट इज दैट एक जेन फिलोसफी कहती है कि व्हेन द स्टूडेंट इज रेडी द टीचर इमर्जेस. व्हेन द स्टूडेंट इज रेडी द टीचर इमर्जेस. मेरा कहने का मतलब सिंपल है,
आपका वही मोबाइल फोन जो आप यूज कर रहे हैं वो आपके हाथ में कई सालों से होगा, लेकिन उसके अंदर एक टीचर थ्रू द मीडियम ऑफ ऑनलाइन टीचिंग, थ्रू द मीडियम ऑफ ऑनलाइन वेबिनार, थ्रू द मीडियम ऑफ ऑनलाइन स्किल्स एंड ट्रेनिंग, ये पैदा हो गया, अचानक से प्रकट हो गया. इन शॉर्ट, व्हेन द स्टूडेंट इज रेडी द टीचर इमर्जेस. ये सोचने वाली बात है. हमारे पास ये फैसिलिटीज पहले भी थी पर हमने इसका उपयोग शायद कभी नहीं किया, ये समझ कर कि समय नहीं है. आई एम सॉरी, वी हैव द टाइम. You have the time if you decide to take it out. So my friends, the next point which I have mentioned here is to be tech savvy. आपको टेक्नोलॉजी से सैवी होना पड़ेगा, आप हैं. सच बात मान लीजिए कि चेहरे पे धूल है. सच बात मान लीजिए कि चेहरे पे धूल है, आईने पर इल्जाम लगाना बड़ा ही फिजूल है. हम लोग गड़बड़ कर देते हैं. हम लोग अपने आसपास की परिस्थिति, अपनी सिचुएशंस, अपने प्रॉब्लम्स को एक्सक्यूज बना देते हैं. मेरी गलती नहीं है, ये गलती मेरी नहीं है, ये तो मेरे पेरेंट्स ने मुझे सपोर्ट नहीं किया. ये मेरी गलती नहीं है, ये तो मेरे पास फैमिली बैकग्राउंड वैसा नहीं था. ये मेरी गलती नहीं है, ये तो मेरे पास पैसा नहीं है उतना. ये मेरी गलती नहीं है कि मैं एक छोटे से गाँव से, मैं तो एक छोटे से गाँव से आया हूँ, ये मेरी गलती कहाँ है? आई एम सॉरी. If you go and read the success stories in the world, आप success stories को अगर जाके पढ़ेंगे, please अच्छा मौका है कुछ stories को पढ़िएगा, you will find कि हर जगह पर जो भी इंसान successful हुआ है वो कहीं ना कहीं छोटे background से आया है, कहीं ना कहीं problems से आया है, कहीं परेशानियों से आया है. ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मजा है जीने में. ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मजा है जीने में. बड़े बड़े तूफान भी थम जाएं जब आग लगी हो सीने में. माय फ्रेंड्स, आग लगाइए सीने में. यू आर यंग स्टूडेंट्स, यू हैव द एनर्जी इनसाइड. आपके अंदर थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ हॉर्स पावर बाकी है, जो अंदर है, तैयार है दौड़ने के लिए. प्रॉब्लम क्या होती है, हम लोग बाहर के हॉर्स पावर पे डिपेंड करते हैं, बाहर की एनर्जी पे डिपेंड करते हैं. हम एक दूसरे को देखकर उसकी एनर्जी को देखते हैं. अपने अंदर की एनर्जी को पहचानिए. Friends, in your age, you being college students, this is the right time. ये मुझसे आप लिख कर ले लीजिए. शायद आने वाले 6 महीने आपके लिए difficult हो, लेकिन आने वाले 60 साल आपके लिए बेहतरीन हो सकते हैं, बेहतरीन. क्योंकि ये जो ब्रेक मिला है आपको, पीछे देखने का, समझने का कि मैंने क्या गलतियां की थी, मुझ में क्या कमियां हैं, मैं क्या ठीक कर सकता हूँ या कर सकती हूँ. You will analyze all those things together, and then you analyze these things together. You have the chance today. Do it, my friends. Such baat maan lijiye ke chehre pe dhool hai, aaine par ilzam lagana bada fizool hai. Aaj ke baad koi bhi excuse rakhne ke pehle is shayar, is sher ko yaad rakhiyega, is line ko yaad rakhiyega ki kisi par bhi ya kisi situation ka ilzam mat lagaiye. Next, you need to be a problem solver. You need to be a problem solver. We need to be a problem solver. इमेजिन करिए आपको जॉब करना है. यू वॉन्ट टू बी डू अ जॉब इन द फ्यूचर. आपके ग्रेजुएशन के बाद या पीजी के बाद यू वॉन्ट टू डू अ जॉब. व्हेन यू से दिस आई वॉन्ट टू डू अ जॉब एंड यू गेट अ जॉब, आप एक एम्प्लॉयमेंट में चले जाते हैं, तो वहां पर आपका जो जो एम्प्लॉयमेंट देने वाला जो एम्प्लॉयर है वो कभी भी ये नहीं सुनना चाहेगा कि आप प्रॉब्लम्स को लेके आए. माय फ्रेंड्स, हमें बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा कौतुक होता है, ये वर्ड मैं शायद गलत यूज नहीं कर रहा हूं, कई बार हम लोग कौतुक होता है, हम जाकर प्रॉब्लम सामने रख देते हैं. प्रॉब्लम सामने रखने से आपकी अहमियत नहीं बढ़ेगी, आपको प्रॉब्लम सॉल्वर होना होगा. जरूर प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना जरूरी है, नो डाउट. तो प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करके आप जाकर अपने ओनर के पास या एम्प्लॉयर के पास चले जाए और कह दें कि सर ये प्रॉब्लम है, मुझे नहीं मालूम, समझ में नहीं आ रहा क्या करूं. आई एम सॉरी, आपकी अहमियत, आपकी डिग्निटी डाउन होगी. So, आज के आने वाली दुनिया में आपको प्रॉब्लम सॉल्वर बनना होगा. कोविड में जब हम घर बैठ के ये काम कर रहे हैं, कुछ भी इश्यूज आ रहे हैं तो आपको सॉल्व खुद करना है, कोई हेल्प नहीं कर रहा है, आपको खुद सॉल्व करना है. मेरे सामने टेक्निकल इश्यूज आ रहे हैं, मुझे खुद सॉल्व करने हैं. सो वी ऑल हैव टू बी प्रॉब्लम सॉल्वर्स. डोंट एवर फील कि प्रॉब्लम को मैं सामने रख दूंगा तो मैं बहुत समझदार एम्प्लॉई हूं. आई एम सॉरी, यू नीड टू बी अ प्रॉब्लम सॉल्वर. और जो इंसान प्रॉब्लम सॉल्वर होता है ना, वही एक एंटरप्रेन्योर भी बन सकता है.
आगे जाके वो एक अच्छा एंटरप्रेन्योर भी बन सकता है. सो प्रॉब्लम सॉल्विंग इज द की. नेक्स्ट आई वुड लाइक टू वेरी वेरी क्लियरली टेल यू इज समथिंग विच इज कॉल्ड एज क्राइसिस मैनेजमेंट. दिस इज कॉल्ड एज क्राइसिस मैनेजमेंट. व्हेन आई से क्राइसिस मैनेजमेंट, यू नीड टू नो व्हेन टू इंटरवीन. You need to understand and know when to intervene, when to interfere and stop the crisis, stop the problems, break the chain. Jo aaj ka statement, aaj kal jo statement bahut popular hai, break the chain. So it's about crisis management. Agar aapko ek achha entrepreneur banna hai ya aapko ek achha employee banna hai, you need to have this quality. Normal qualities ki to hum baat hi nahi kar rahe hain, wo sab to honi chahiye, lekin you need to be a crisis manager. Before the problem comes, you should be able to solve it. You should be able to fight with it. You should be able to insulate. आपको अपने कंपनी को या अपनी बिजनेस को इंसुलेट करना पड़ेगा उस प्रॉब्लम से पहले ही, और तब जाकर आप एक क्राइसिस मैनेजर कहलाएंगे. एक बहुत इंपॉर्टेंट बात रखने जा रहा हूं मैं यहां पर, मोस्ट इंपॉर्टेंट आई शुड से, चेंज. हर कोई बात कर रहा है चेंज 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 हो रहा है, अभी चेंज हो रहा है. यस माय फ्रेंड्स, आपने सुना है चेंज इज द ओनली थिंग विच इज कांस्टेंट. सुना है आप सबने, राइट? चेंज इज द ओनली थिंग विच इज कांस्टेंट. मैं एक बात कहना चाहूंगा, मैं आपको यहां पर यह बात कहूं कि आपको चेंज को अडेप्ट करना चाहिए, कोई बड़ा ज्ञान नहीं होगा. अंडरस्टूड है ये चेंज जो होने वाला है, इसे हमें अडेप्ट करना होगा. बींग यंगस्टर्स एटलीस्ट, मैं इतना एक्सपेक्ट करता हूं कि इसमें आपको कोई दुविधा तो नहीं होनी चाहिए. लेकिन मैं यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा रीजन देने जा रहा हूं कि आपने क्यों चेंज होना चाहिए सिचुएशन. चेंज के तीन पॉसिबिलिटीज होती है मेरे हिसाब से. इन योर लाइफ, इन आवर लाइव्स, चेंज इज वन, चेंज बाय चांस. अचानक से कभी कोई ऐसी चीज होती है लाइफ में और आपकी जिंदगी बदल जाती है. दूसरी बात, चेंज बाय चॉइस. Yes, change by choice, when I say, it's about planning. It's about focusing on your targets. Change by chance, change by choice. But the most important is the change by crisis. Change because of crisis. आपकी जिंदगी में जब कोई बहुत बड़ी परेशानी आती है ना, आपकी जिंदगी में जब बहुत बड़ा कोई उतार चढ़ाव आता है, मेरी लाइफ में भी आया है, जब आती है, उसके बाद जो डेवलपमेंट होता है वो मेरे ख्याल से मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है. गो बैक टू वर्ल्ड वॉर टू, 1945, जापान के ऊपर हिरोशिमा और नागासाकी में अटैक किया गया. अमेरिकन फोर्सेस ने एटम बम्स के थ्रू जापान की हिरोशिमा और नागासाकी और कई अदर स्टेट्स को तबाह कर दिया. एम आई राइट? तबाह कर दिया. और उस तबाही में जापान पूरी तरह से खत्म हो गया. बट आफ्टर दैट वो क्या हुआ? उसके बाद हुई पोस्ट ट्रोमैटिक ग्रोथ. पोस्ट ट्रोमैटिक ग्रोथ. पोस्ट ट्रोमैटिक ग्रोथ इज ट्रॉमा के बाद, एक शॉक के बाद जो ग्रोथ होती है, दैट इज द रियल ग्रोथ. गो एंड एनालाइज, हिस्ट्री को पढ़िए. 1945 के आसपास की बात है, अगस्त महीने की. 1947-47 में इंडिया भी इंडिपेंडेंट हुआ. 1945 जापान तबाह हुआ. जापान आज कहां है आप समझते हैं? Japan is probably the second best country in the world in terms of economic strength, in terms of development, in terms of technology. It's amazing. So post-traumatic growth, जो crisis आता है ना साहब, ये crisis के बाद की जो growth होती है ना, वो होती है. लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक question mark आ जाता है. इसमें आपको अपने आप के ऊपर self-belief चाहिए. You need to have a self-belief. Self-belief is required. कि हाँ, after this, I will be able to change my way of living. मुझे ऐसा लगता है, मैंने अपने 17-18 साल के ये करियर में जब मैं मोटिवेशन स्पीकिंग करते आ रहा हूं, मैंने ये पाया है कि जो इंसान जिसके अंदर एक सेल्फ बिलीफ होती है, खुद के ऊपर विश्वास होता है, उसके अंदर इतनी ताकत होती है कि वो अपने हाथों की हस्तरेखाएं भी चेंज कर सके. He has the power to change the most unfortunate pram lines. ज्योतिष ने अगर कह भी दिया कि आपके हाथों में गड़बड़ है, हस्तरेखाएं गड़बड़ हैं, लेकिन अगर आपको अपने ऊपर विश्वास है, फोकस रख के आप उस पर अपने आप पे विश्वास रखते हैं, यू हैव द पावर टू चेंज द अनफॉर्चुनेट पाम लाइंस. बिलीव मी,
अगर ऐसा नहीं होता ना तो जिनके हाथों में बहुत अच्छी रेखाएं होती ना वो घर बैठ के ही सब कुछ कमा लेते, ऐसा होगा नहीं। ज्योतिष अगर आपको कह दे कि बेटा यू विल बिकम अ करोड़पति, अ मिलियनेयर, यू विल बी वेरी सक्सेसफुल इन लाइफ, तो बस ठीक है, कल जाके रजाई ओढ़ी और सो जाइए, हो जाएगा सब? बिल्कुल नहीं। इट इज यू हु विल हैव टू टेक दिस स्टेप। सिमिलरली अगर कोई नेगेटिविटी आपके साथ है, आपके फॉर्च्यून में कोई प्रॉब्लम है, आपके डेस्टिनी में कोई इश्यू है, उसको प्लीज एक्सक्यूज मत दीजिए, उसकी एक्सक्यूज मत दीजिए दुनिया के सामने कि मेरा राहु और शनि भारी है। आई एम सॉरी, जो ट्रीटमेंट करना है करते रहिए, बट अपने आप के ऊपर फोकस रखिए। आई विल लाइक टू टेक द नेक्स्ट पॉइंट एंड दैट इज कम्युनिकेशन स्किल्स। खैर इस सेशन में ज्यादा समय है नहीं, कम्युनिकेशन स्किल्स मोस्ट इंपॉर्टेंट। आप एक बहुत अच्छे सीए बन गए, आप एक बहुत अच्छे कंपनी सेक्रेटरी बन गए, एक बहुत अच्छे मैनेजर हो गए, आपने एमबीए कर लिया, आप एक बहुत अच्छे लॉयर हो गए, आपने बहुत अच्छा चीज कर लिया, आपने डिग्री पा ली, स्कोर बहुत अच्छा है आपका, सब कुछ अच्छा है। लेकिन अगर आप लॉयर बन गए और लॉयर बनने के बाद जब बात आई कोर्ट में जाकर अपनी बात रख कर कन्विंस करने की, अगर वो स्किल हमारे अंदर नहीं है तो हम पीछे हो सकते हैं। व्हेन आई से कम्युनिकेशन स्किल्स, आई एम टॉकिंग अबाउट टू थिंग्स हियर। एक होता है कन्विंसिंग स्किल्स, कन्विंस करना, किसी को अपनी बात से कन्विंस करना, और कन्विंस करने के लिए खैर वो तो बहुत बड़ा वर्कशॉप होता है एक अपने आप में कन्विंसिंग स्किल्स के ऊपर। लेकिन एक शॉर्ट में एक यहाँ टिप देना चाहूंगा कि कन्विंसिंग स्किल्स की बात जब आप करते हो तो कन्विंस करने जा रहे हो किसी को अगर, तो अपना लॉजिक सबसे पहले स्ट्रांग कर लो, अपना लॉजिक स्ट्रांग कर लो, कन्विंसिंग स्किल्स आपको ऑटोमेटिकली आना शुरू हो जाएगी। बहुत सारी और स्किल्स लगेगी ऑफकोर्स, लेकिन एक टिप यहाँ दे रहा हूँ। और सेकेंड इज नेगोशिएशन स्किल्स। नेगोशिएशन स्किल्स भूलिएगा मत, ये आपके अंदर बर्थ के साथ इंजेक्शन से डाली हुई है। भगवान ने माँ की कोख में ही आपको नेगोशिएशन स्किल दे दी थी, ये कोई अनोखी चीज नहीं है। जब आप पैदा हुए, आप एक दो साल के थे, एक दो साल में आपको किसी ने चॉकलेट दिखाई तो आपको पता था कि चॉकलेट कौन सी लेनी है, रावल गांव की ऑरेंज चॉकलेट लेनी है कि डेरी मिल्क लेनी है। आपको पता था उस समय कि आपको डेरी मिल्क लेनी है। ये नेगोशिएट करना किसी ने सिखाया नहीं है, ये आपके अंदर इनहेरिटेड क्वालिटी है, बिलीव मी, ये आपके अंदर इनहेरिटेड क्वालिटी है माय फ्रेंड्स। सो भगवान का शुक्रिया अदा करिए कि भगवान ने ऐसी कई चीजें आपको इनहेरिट करके दी है। प्रॉब्लम क्या हो गई है, हम भूल गए हैं भैया, हम भूल गए हैं कि गोताखोरी करनी है हमें। वी हैव टू डाइव इन, टू गो इनसाइड, हमें अंदर जाकर ढूंढ के निकालना है कि मेरे अंदर क्या क्या अच्छा है। दिस इज द टाइम माय फ्रेंड्स, दिस इज द टाइम योर कम्युनिकेशन स्किल्स एंड योर नेगोशिएशन स्किल्स। जो भी नोट्स ले रहे हैं उस पर एक बात मैं कहना चाहूंगा, ये नोट्स जो अच्छे लगे ना वो लीजिए, लेकिन जो बहुत अच्छी चीज लगे ना इस सेमिनार में वो दिल में लिख लीजिए, उसकी नोटिंग दिल में कर लीजिए। आज कागज का टुकड़ा जिसपे आप लिख रहे हो शायद फट जाएगा, गल जाएगा, पिघल जाएगा, लेकिन अगर आपको कोई चीज बहुत अच्छी लग रही है उसको अपने दिल में बसा लीजिए। आफ्टर द कम्युनिकेशन स्किल्स व्हेन आई टॉक्ड अबाउट, द लास्ट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग आई थिंक इन द न्यू वर्ल्ड ऑफ आफ्टर कोविड-19 विल बी द मल्टीटास्किंग, विल बी द मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग क्या होता है, मैं समझता हूं आपकी जनरेशन तो मल्टीटास्किंग है। मैं कई बच्चों को देखता हूँ जो कॉलेज में आते हैं, टू व्हीलर लेके आते हैं, और टू व्हीलर पर जब चला रहे होते हैं गाड़ी तो गाड़ी भी चल रही होती है, फोन भी चल रहा होता है, और आसपास नजर भी होती है पूरी। यू आर मल्टीटास्कर्स, आप ये मल्टीटास्किंग को यूज ऑलरेडी कर रहे हैं। आप इधर अपने घर में खाना खा रहे होते हैं और यहां पर आपका वीडियो चल रहा होता है, और आप पापा मम्मी से बात भी कर रहे होते हैं उस समय पे। You are great multitaskers, my friends. You are great multitaskers. Multitasking is the key now. आप बोलेंगे भाई मैं कॉमर्स ग्रेजुएट हूं, मुझे कॉमर्स आना चाहिए, मैंने अपना सब्जेक्ट पढ़ लिया, मेरा काम हो गया। नो सॉरी, इनफैक्ट परसों की ही बात है, मैंने लिंक्डइन पर जाकर एक कोर्स किया जो कि फाइनेंशियल एक्सेल पे था, एमएस एक्सेल इन फाइनेंशियल्स। मुझे लगता है थोड़ा बहुत मुझे आता था, लेकिन मुझे वो कोर्स करने के बाद ऐसा महसूस हुआ कि नहीं, ये करना जरूरी था, मुझे सब कुछ नहीं आता था,
माय फ्रेंड्स, मल्टीटास्किंग के लिए आज की तारीख में अ लॉट एंड लॉट अ लॉट ऑफ थिंग्स आर अवेलेबल इन द इंटरनेट फ्रेम एवरीवेयर, इट्स फ्री. जो कोर्सेज आपको महंगे मिल रहे थे अब वो फ्री मिल रहे हैं. आपको मैं क्या बताऊं, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी भी अपने सर्टिफिकेट कोर्सेज को फ्री दे रही है. सो ये अपॉर्चुनिटी आज के बाद नहीं आने वाली है. आप ये मत सोचिए कि मैं अभी फिलहाल नोट कर लेता हूं कि मुझे कौन कौन से कोर्स करने की लिस्ट बना लेता हूं और बैठ जाता हूं, बढ़िया आराम से करेंगे. जल्दी क्या है, आज करे सो कल कर, कल करे सो परसों. जल्दी जल्दी क्या पढ़ी है, जब पढ़े हैं परसों. ना, ऐसा नहीं होगा. यू विल हैव टू टेक आउट द टाइम राइट नाउ. आपको अपने घर में हाथ भी बटाना है पेरेंट्स के साथ, आपको सबका ध्यान भी रखना है, आपको अपनी पढ़ाई पर भी फोकस करना है. और यही टाइम है जहां पर आपको जो इतना सारा खजाना मिल रहा है, इतना सारा वैल्यूएबल खजाना मिल रहा है एजुकेशन का, उसे एक्सेप्ट करना है, ग्रहण करना है. सिर्फ सुनना नहीं है, सुनने की तीन कलाएं होती हैं, सुनना, एक कान से सुनना, एक से निकालना, जीरो वैल्यू. एक होता है सुनना और मुंह से निकाल देना. सुना हमने कुछ, आज हमने सुना, हरिओम सर ने कुछ बात करी, बड़ी अच्छी लगी, सीधा आके बोल दिया किसी और को, दैट इज दैट. एंड थर्ड, सुनना और उसे अंदर समा लेना और उस पर इम्प्लीमेंट करना. तो आप जो भी चीज ये सेमिनार, ये वेबिनार के अलावा आप और भी जो वेबिनार्स, जो सेमिनार्स, जो सर्टिफिकेट कोर्सेज कर रहे हैं, उनको सिर्फ करने के लिए मत करिए, किसी को सर्टिफिकेट दिखाने के लिए मत करिए प्लीज. अनफॉर्चुनेटली हम लोग सर्टिफिकेट दिखाने के चक्कर में कोर्स करते हैं, दैट्स द बिग प्रॉब्लम. मैंने शुरू में कहा आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपको क्या करना है और उसके हिसाब से आप अपना सिलेक्शन करिए. भीड़ में मत दौड़िए, कम ऑन, डोंट रन इन द भीड़ भाड़, इन द क्राउड, डोंट डू दैट. कम आउट ऑफ इट, डिसाइड योर ओन पाथ, डिसाइड योर ओन पाथ. माय फ्रेंड्स, आई एम श्योर इट वाज अ स्मॉल सेशन ऑफ अराउंड 40 मिनट्स. आई ट्राइड टू गिव यू सम स्मॉल टिप्स एंड टेक्निक्स व्हिच आई कुड डू sitting at home. I am really really thankful for this situation. क्योंकि आज के पहले मैं जिस भी कॉलेज में गया हूँ, I went to the college, I gave a speech, but problem क्या हुआ कि मैं उसी कॉलेज में बोलता रह गया. लेकिन आज मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि because of this new technology and because of the efforts of Rita ma'am and the Department of Commerce of CPM Berar College, today इस platform पर हम सभी लोग अलग अलग कॉलेज से जुड़े हैं. मेरे ख्याल से 8 कॉलेजेस के बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं और यही सही तरीका है. 8 कॉलेज के इंटरेस्टेड बच्चे अगर एक सेमिनार को अटेंड कर रहे हैं वो ज्यादा अच्छा है, ना कि एक कॉलेज के पूरे बच्चे अटेंड करें. दैट इज द राइट थिंग माय फ्रेंड्स, इट्स योर डिसीजन. ये आपने चॉइस किया कि मुझे ये अटेंड करना है, ये आपने चॉइस किया, आप ये अटेंड कर रहे हैं. माय फ्रेंड, दिस इज द फ्यूचर, दिस इज द स्मार्ट वर्क गोइंग टू हैपन इन फ्यूचर. I'm very, very, very happy to conduct this session. I'm sorry for some technical issues. अगर कुछ हुए होंगे तो, you can always connect to me on my Facebook page. You can always connect to me on my Facebook page and my YouTube channel if you want. तो अगर आपको कभी भी कोई चीज लगे, feel free to connect. Feel free to connect. I will just like to end this speech, end this session by saying कि दिल से दिल बड़ी मुश्किल से मिलते हैं. दिल से दिल बड़ी मुश्किल से मिलते हैं, तूफानों में साहिल बड़ी मुश्किल से मिलते हैं. दिल से दिल बड़ी मुश्किल से मिलते हैं, तूफानों में साहिल बड़ी मुश्किल से मिलते हैं. यूं तो मिल जाती है जिंदगी सारी, यूं तो मिल जाती है जिंदगी सारी, पर आज जैसे दिन और आप जैसे लोग बड़ी मुश्किल से मिलते हैं. थैंक यू सो वेरी मच.